अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम माइक्रोवेव के बारे में बात करेंगे। माइक्रोवेव जंग अजीम दोम में जर्मन साइंसदानों की इजाद है। जर्मन साइंसदान अपनी जेब में टॉफ़ी लेकर माइक्रोवेव लहरों से तजर्बात कर रहे थे कि उनकी टॉफ़ी पिघल गई। उसके बाद उनको मालूम हुआ कि माइक्रोवेव से खाना भी पकाया जा सकता है। जर्मन कंपनी स्पेंसर ने जब पहला माइक्रोवेव तैयार किया तो उसका साइज एक फ्रिज के साइज के बराबर था। माइक्रोवेव में गर्म किया हुआ खाना आपके कोलेस्ट्रॉल को बढ़ा सकता है, खून के सफ़ेद ज़र्रात को कम कर सकता है। जो माएँ अपने बच्चों को माइक्रोवेव में गर्म किया हुआ दूध पिलाती हैं उसमें अम्यूनिक एसिड के केमिकल बिगड़ चुके होते हैं। माइक्रोवेव के पास खड़े होकर खाना गर्म करने से आपका इम्यून सिस्टम तबाह हो जाता है। आपके माइक्रोवेव के पास खड़ी हामला औरतें के बच्चे को जन्मी तौर पे बीमारियां पैदा हो सकती हैं। माइक्रोवेव के नुकसान जानने के लिए आप घर में भी तजर्बा कर सकते हैं। एक पौधा लें, उसमें ताज़ा पानी डालते रहें और दूसरे पौधे में माइक्रोवेव किया हुआ पानी डालें। 1 महीने के बाद माइक्रोवेव का पानी डाला हुआ पौधा मर जाएगा, जिससे आपको मालूम हो पाएगा कि माइक्रोवेव के क्या नुकसानात हैं। मज़ीद मालूमात के लिए आप मेरी वेबसाइट विजिट के लिए www.chaudhryclinic.ca या मुझे कॉल कीजिए 4167781390।